हेलो गाइस, फिर से स्वागत है और एक न्यू वीडियो में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जो आप लोग देख सकते हैं जेब्रोनिक कंपनी की ये होम थिएटर है। आज इसकी हम रिपेयरिंग करने वाले हैं। इसकी जो रिपेयरिंग करेंगे, इसकी प्रॉब्लम क्या है वो भी आप लोग साथ में बताने वाले हैं। तो देख सकते हैं कंपनी जेब्रोनिक, और ये कितने इसका मॉडल है सब कुछ दिखा देते हैं। ये बैक साइड से आप लोग देख सकते हैं, जेब्रोनिक का है 4.1 स्पीकर। इसका मॉडल देख सकते हैं, सब कुछ इसमें नेम प्लेट में लिखा हुआ है। तो इसकी प्रॉब्लम क्या है आप लोग थंबनेल देख के समझ चुके होंगे कि इसकी प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए गाइस, हमने इसको पहले से खोल रखा था और इसकी हम चेक भी कर चुके हैं। पीछे जो खोल के हम बैक साइड से हम खोल के इसकी चेक कर लिए थे, और सामने से भी खोल के देख लिए हैं। इसकी जो प्रॉब्लम है वो आपको सबसे पहले दिखा देते हैं। इसकी प्रॉब्लम क्या है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम एसी करंट दे के देते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा जो होम थिएटर है वो चालू हो चुका है, ब्लूटूथ का आ गया है लेटर। आप लोग करंट भी देख सकते हैं, इसमें आ चुका है। तो सबसे पहले इसकी प्रॉब्लम क्या है वो आप लोग बताते हैं। सबसे पहले इसकी हम कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं, हमने जो इसका आउटपुट ये चारों को चार है, ये साइड वाला जो है इनपुट है, ये आप लोग तो समझ चुके होंगे, और ये जो है आउटपुट है। तो आउटपुट में जो ये जो है इसमें दे रहे हैं, आप लोग के आवाज़ सुनाई दे रहा होगा, एफएम की साउंड, यानी कि हम ब्लूटूथ सामने तरफ से दिखाएं, ब्लूटूथ का लिखा हुआ आता है, मगर एफएम जैसा साउंड करता है, वैसा ही साउंड इसमें आ रहा है। तो हम सब में इसमें लगाए तो इसमें टोटल साउंड नहीं आ रहा है। ये वाले में आवाज़ आ रहा है एफएम के जैसा, ये वाले में भी आवाज़ आ रहा है, और ऊपर वाली पिन दोनों में नहीं आ रहा है, जस्ट खाली हल्का सा आ रहा है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका जो पिछला साइड है वो खोल के हम देख लेते हैं। तो हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और बेल आइकन को प्रेस करना, ऑल पे सेट कर देना। ऐसी वीडियो जब भी आएगी आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए गाइस, सबसे पहले हम इसको बैक साइड खोल के आपको बताते हैं। सॉरी गाइस, आपको एक चीज़ बता दें, हम जो वीडियो बनाते हैं हम अकेले बनाते हैं, और इसको पूरी तरह से हम नहीं दिखाएंगे, बस जो फॉल्ट है उसके बारे में हम आपको बता देंगे। तो फॉल्ट आपको पता चल गया होगा, साउंड कैसे आ रहा था एफएम के जैसा। एफएम जैसा चालू करते हैं, जैसा आवाज़ आता है वैसा ही आवाज़ आता है। तो साउंड और एक बार आपको सुना देते हैं। तो हम सामने साइड से आपको दिखा देते हैं। दरअसल इसमें साउंड जो आ रहा है, एफएम का साउंड आ रहा है, और सामने तरफ से आप देखेंगे तो इसमें ब्लूटूथ का हम ये देख सकते हैं, बीटी लिख के आ रहा है। हमने इसका बैक साइड खोल लेते हैं। सबसे पहले हम एसी लाइन निकाल लेते हैं।
तो आप लोग देख सकते हैं इसका बोर्ड जो है 4.1 का जो बोर्ड है वो दिखने में कैसा रहता है। दोस्तों इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सपोर्ट करो। आप लोगों के पास होम थिएटर की जितनी भी प्रॉब्लम है आपको दिखा पाएँ। तो देखिए दोस्तों, इसकी बोर्ड जो है दिखने में ऐसा आता है। बैक साइड से भी दिखा देते हैं। इसकी जो बोर्ड है इसमें चेंज नहीं हुआ है, इसकी ओरिजिनल बोर्ड है। तो आइस देख सकते हैं, इसमें जो आइस लगा हुआ है ये 4 आइस है, ठीक है दोस्तों। और स्पीकर जो लगा हुआ है 6 इंच का है और इसकी जो वाटेज है 70 वाट का है। तो हम इसको चेक कर लेते हैं सबसे पहले कि इसमें बोर्ड में फॉल्ट है या सामने तरफ फॉल्ट है, वो आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं। आपको चेक करके नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि हम एक हाथ से वीडियो बनाते हैं, तो हम पहले भी बोल चुके हैं। तो आपको बस फॉल्ट के बारे में पता चलना चाहिए, इसकी फॉल्ट क्या है। तो चलिए दोस्तों, हम खोल लेते हैं, सामना और पीछा दोनों तरफ से चेक करके आपको बताते हैं। दोस्तों अब जो पूरा इसकी प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से इसकी सॉल्व हो चुकी है। तो पूरी प्रॉब्लम जो है आपको सही तरह से आपको नहीं बताए थे कि आप जब इसमें सॉन्ग प्ले करते हैं तो एफएम के जैसा सॉन्ग के साथ में एफएम के जैसा साउंड आ रहा होगा। तो आपकी भी ऐसी प्रॉब्लम होती होगी जब इसको रिपेयरिंग करते हैं। तो आपकी जो बेस की जो स्पीकर है उसमें बेस सही आ रहा है, यानी कि बेस ठीक ठाक बज रहा है। और जब आप गाना चालू करते समय एफएम के जैसा साउंड आता है, एफएम में जैसा आप लोग बजाते हो या चालू करते हैं एफएम का जैसा साउंड आता है, सॉन्ग प्ले करने के साथ में सॉन्ग भी बज रहा होता है, उसके साथ में आप एफएम का जैसा साउंड होता है। यानी कि इसकी जो प्रॉब्लम थी हमने सामने तरफ से आप लोगों को दिखा देते हैं। हमने तो इसमें सब कुछ लगा लिया है, जो इसकी जो ख़राब थी वो भी आपको बताते हैं। बस वीडियो को देखते रहना है दोस्तों। ये आप लोग देख सकते हैं, हमने सबसे पहले इसका जो वॉल्यूम है उसको हमने चेक किया कि जो हमारा वॉल्यूम है वो ख़राब नहीं है। इसके बाद में हम इसकी जो डिस्प्ले देखते हैं, डिस्प्ले ये पैनल हम देखें, इसको हम खोल लिए कि हमारा ये ख़राब नहीं है। तो सबसे पहले ये दो जो सेक्शन है इसको हम चेक कर लिए, ये सही है। उसके बाद में हम इसको फिट कर लिए और पीछे साइड से हमने इसको चेक किया, ठीक है दोस्तों। इसको हमने चेक किया कि इसमें जो प्रॉब्लम निकल के आई है दोस्तों, इसकी जो प्रॉब्लम आप लोग देख सकते हैं, सही तरह से आप लोगों को दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा जो आपको दिख रहा है नहीं सही से, हम जब इसकी आइस चेक करें तो हमको लगा कि इसकी आइस जो है ठीक है, हमको लगा ठीक है। जब पूरी तरह से इसको एसी में देके चेक करें तो इसकी जो आईसी है दोनों की, ये दोनों जो आइस देख रहे हैं ये दोनों तो बेस की है और ये दोनों आपकी लेफ्ट राइट की। ये जो दोनों है ये लेफ्ट और राइट की, ये सैटेलाइट स्पीकर की वो 2 आइस है, ठीक है दोस्तों। तो आइस को हम जब चेक किए थे तो सबसे पहले हम देखे कि ये आइस जो है हीट हो रहा है कि नहीं।
सबसे पहले वो मालूम किया, उसके बाद में जाके हमने चेक किया। तो चेक कैसे करें, हम आइस को निकाल के चेक करें तो फॉल्ट जो आपको दिखा देते हैं वो आइस। ठीक है दोस्तों, ये जो है दो जो आइस है, ये 2 आइस ये कंपनी की है और ये हमने मार्केट से लेकर के हमने इसमें लगाया है। दोस्तों पुरानी वाली आइस आपको दिखा देते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये जो पुरानी वाली आइस है वो ख़राब हो चुकी थी। ये 2 आइस ही ख़राब हो चुकी थी, यानी कि 20-30 का ये आइस है और हमने इसमें न्यू वाली आइस लगा लिया है। ठीक है दोस्तों, अगर आपकी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो ये दिखने में पूरा सही दिख रहा है, कहीं से नया पूरा नया का जैसा दिखता है, कहीं से फटा हुआ नहीं दिख रहा है, पूरा सही दिखेगा। और इसमें जो हीट भी है वो कम आ रहा था, हमको लगा कि ये सही है। जब चेक किए तो इसकी प्रॉब्लम पता चली कि आइस जो है ख़राब हो चुका है। इसकी वजह से एफएम के जैसा साउंड आ रहा है और जब हम सॉन्ग प्ले करते हैं तो ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो हम इसमें क्या करें ना, हम 2 आइस लगा लिए। आइस लगाने के साथ में उसके साथ में जो और एक इसमें प्रॉब्लम हुई थी, ये देख सकते हैं आप लोग, ये जो कैपेसिटर है, ये वाला जो ब्लू कलर का दिख रहा है ये कंपनी की है। ये जो ऑरेंज कलर का है ये है, हमने इसको न्यू डाला हुआ है। इसकी कैपेसिटर दिखा देते हैं आप लोगों को। देखिए गाइस, आपको सही तरह से दिखाने का कोशिश करते हैं। ये देखिए आइस जो ऊपर से थोड़ा सा खुला हुआ दिखने में आ रहा है या खुल चुका है, देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और इसकी जो नंबर है वो भी बता देते हैं। आप लोग देख सकते हैं 100/50। तो हमने इसमें न्यू लगा लिया है। आइस जो ख़राब था और ये जो 2 सेक्शन है ऊपर वाला, इसमें साउंड नहीं आ रहा था और नीचे वाली में जो प्रॉब्लम होती थी, एफएम के जैसा साउंड प्रॉब्लम होती थी, इसमें सॉन्ग बजता था। यानी कि स्पीकर हम जब लगाते थे ये दोनों में, रेड में, तो इसमें सॉन्ग चालू होता था, ये दोनों में सॉन्ग नहीं चालू होता था, कुछ भी नहीं साउंड आ रहा था। तो पहले हम वीडियो में बता चुके हैं, चालू करके भी आपको दिखा दिए हैं। तो चारों आप लोग देख रहे हैं, 4 स्पीकर की जो पॉइंट है ये पूरी तरह से पूरा सही हो चुकी है। आप लोगों को सॉन्ग प्ले करके दिखा देते हैं, क्योंकि यूट्यूब का जो है रूल, तो उसमें हम नहीं सॉन्ग चालू करके दिखा सकते। तो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। तो हमारा वीडियो कैसा लगा, आप लोग चाहते हैं कि हम इसको चालू करके दिखा दें, जस्ट आपको साउंड चेक करके दिखा देते हैं, सॉन्ग नहीं चालू करेंगे। अब दोस्तों हम इसको चालू करके देखते हैं। आज को आप लोगों को आवाज़ इसकी सुनाई देती होगी। तो सबसे पहले हम एफएम लगा के दिखाते हैं। इसमें आवाज़ आने लगा, पहले आवाज़ नहीं आ रहा था, अब आवाज़ इसमें सही आने लगा है। ठीक है दोस्तों, आवाज़ जो इसका सही हो चुका है। हम आपको गारंटी दे के बोलते हैं कि आइस आप इसमें चेंज कर लीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से सही हो जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप बस इसकी आइस चेंज कर लेना। तो चारों के चारों हम चेक करके दिखा देते हैं।
अब दोस्तों पूरी कंप्लीट हो चुकी है और फॉल्ट भी आपको बता दिए हैं। बस ये 2 आइस चेंज कर लेंगे, आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। तो हमारा चैनल नया है और सपोर्ट करना। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।